जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है बाइक इनसाइडर्स। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज आपको CD200 रोडमास्टर की एक राइड दिखाते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको इसकी एक लुक दिखाता हूँ ना। ये है जी रोडमास्टर 1981 मॉडल, रिस्टोर्ड है। और सनान भाई ने इसको बड़े दिल से, बड़ी चाहत से, अपनी दिल की इतनी जो है ना, वो कोनों खुजरों से जो है ना, अपना शौकीन जो है मिजाज वो इकट्ठा करके तो इसको तैयार किया है। तो आज एक छोटी सी राइड पे जा रहे हैं, वो अपनी वीडियो बनाएंगे, मैं आपको अपनी वीडियो दिखाता हूँ। नहीं जी, इसकी मैं आपको सबसे पहले साउंड दिखाता हूँ। साउंड सुनिएगा। हाँ, चलें जी। चलिए जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलें। बैरियर टाउन में आपको ये राइड दिखाते हैं। ये जी CD200 है, CD200 रोडमास्टर। बाइक माशाल्लाह बहुत स्मूथ है और बड़ी अच्छी रिस्टोर की हुई है। ऐसा फील ही नहीं हो रहा कि बाइक इतनी पुरानी है और दोबारा तैयार हुई है। ऐसा लग रहा है जैसे मैं ब्रांड न्यू बाइक पे बैठा हूँ।
ये किसी की सब्ज़ी गिर गई है। अच्छा, किसकी है ये? वो उनकी? हाँ वो ले आए, आ जाए, किधर ले आए? नहीं जी, नहीं जी, उन भाई को उनकी सब्ज़ी उठा के दे दी है। अब हम चलते हैं अपने रास्ते। बाइक बहुत अच्छी है माशाल्लाह, लेकिन वो मेरे से ना न्यूट्रल नहीं हो रही सही से। YBR और CB तो हो जाती है, ये मुझसे न्यूट्रल नहीं हो रही थी। अभी हाथ सेट नहीं है ना, फर्स्ट टाइम चला रहा हूँ ये वाली। इधर से वापस नान आगे चले गए हैं। ले जी माशाल्लाह, इसकी तो राइड बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है। और ये इसकी एक मैं लुक दिखाता हूँ आपको। बाइक का कार्बोरेटर असल में PZ26 लगा है, इसलिए बाइक अपनी फुल पीक परफॉर्मेंस पे नहीं जा रही। अगर इस जगह पे PZ30 हो तो बाइक फ्यूल एफिशिएंट नहीं देगी, लेकिन इसकी जो इनिशियल पिकअप है और टॉप स्पीड है वो इसकी निस्बत बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो ये अब
जिनकी है बाइक सनान भाई, ये उनकी मर्ज़ी है कि वो इसको फ्यूल एफिशिएंट रखना चाहते हैं या इसको भगाना चाहते हैं। नहीं जी, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, नोटिफिकेशन की आइकन है वो उसको प्रेस कर लें, बेल ऑन कर लें ताकि नई नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, बाय बाय, अस्सलाम वालेकुम।